This is NGT Live 24/7. You are watching NGT Live 24/7. 15-storied state administrative building at Kurkabosti Complex, Agartala. An art gallery at the heritage property of Pushpavantapalle. It will help in movement of tourists to Jombui Hill Station, Valmon, of Tripura Legislative Assembly Complex in New Capital Complex, Agartala. ऐतिहासिक शहर हमारा अगरतला और सुर का जादूगर एचडी बर्मन का पावन भूमि में आपको स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ, वंदन करती हूँ। यहाँ पे उपस्थित हमारे राज्य का माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर मानिकसा महोदय, उप मुख्यमंत्री कर्ता जिष्णु बर्मन महोदय और उपस्थित है हमारी एजुकेशन एंड लॉ मिनिस्टर श्री रतनलाल नाथ महोदय, टूरिज्म एग्रीकल्चर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर श्री प्रणति सिंह राय महोदय और राज्यों के सबसे अच्छे माने जाते हैं ऐसे वक्ता में हमारा स्पीकर श्री रतन चक्रवर्ती महोदय और हमारे और भी मंत्री, विधायक, पंचायत समिति से लेकर जिला परिषद, हमारे जो इंटेलेक्चुअल जितने लोग हैं और यहाँ पर उपस्थित हुए हैं सबको मैं स्वागत करती हूँ। हम आप जितने लोग उपस्थित है त्रिपुरा की आज के एक ऐतिहासिक दिन हमारे राज्य प्रथम बार राष्ट्रीय उपराष्ट्रपति हुआ पर श्रीमती मुर्मू जी एसेछेन, उन्नी पदार्पण करेछेन ए राज्ये एवं त्रिपुरा सर्व सरकार पक्ष এবং ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে ওনাকে আমরা স্বাগত জানাই। ওনার জীবনী সম্বন্ধে আমরা সবই অবগত আছি, ওনার জীবনী একটা প্রেরণাদায়ক জীবনী, এখান থেকে আমরা প্রেরণা পেতে পারি প্রত্যেক লোক, সেখান থেকে আমরা প্রেরণা নিতে পারি। উনি এই ভারতবর্ষের প্রথম এসটি বা জনজাতি মহিলা যিনি সবচেয়ে উচ্চ পদে আসন গ্রহণ করেছেন, এর আগে উনি গভর্নর ছিলেন, বিভিন্ন পদে ছিলেন এবং আমরা আশা করব ওনার নেতৃত্বে ভারতবর্ষ আরো যেমন শক্তিশালী হয়। যারা দুর্বল শ্রেণীর মানুষ তাদের কাছে যেমন উন্নতি গিয়ে পৌঁছে, প্রথম কারণ ওনার সব কাজই আমরা দেখেছি, উনি সবচেয়ে বেশি কাজ করেছেন মহিলাদের মধ্যে এবং জনজাতির অংশের মধ্যে। গভর্নমেন্ট শ্রীমতী প্রতিমা ভৌমিক,
respected Deputy Chief Minister Sri Jishnu Deb Barma Mahoday, respected Speaker Tripura Legislative Assembly Sri Ratan Chakravarti, respected Minister for Education Sri Ratan Lal Nath, respected Minister of Transport and Tourism Sri Pranjit Singh Rai, of Dias, Honorable Ministers of Tripura, MLAs, MDCs, Public Representative, and all the officials, dignitaries, and ladies and gentlemen. Today, we are extremely delighted to have amongst us our most respected Honorable President of India, Srimati Draupadi Murmuji, who is visiting our state for the first time after assuming the highest office of the land. I once again express my heartfelt gratitude and deep respect on behalf of the people of this state to our Honorable President. We are also extremely happy and proud to welcome the Honorable Rashtrapati Ji in the auspicious land of Mata Tripureshwari. I take this opportunity of proudly announcing that our state of Tripura is going ahead with the same pace with those of other states in the country in terms of the overall development. Be it in education, health, tourism, infrastructure development, tribal welfare and development, besides extending various civic amenities to the people. With the margdarshan of our respected Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi ji, and under his able leadership, Tripura, along with all other northeastern states, is standing at a historical moment towards taking a leap for further development. The Union Government is now practically at our doorstep to help us grow. As a result of this, today, just before sometimes, we had the momentous occasion of inaugurating the Tripura State Judicial Academy, as also laying foundation stone of National Law University, Tripura, with the blessing of Honorable President of India, Srimati Draupadi Murmuji. The state government is striving towards taking the tea industry of the state to a newer height. One of the state cooperative tea gardens has been visited today by our Honorable Rashtrapati Ji, and this has given tremendous boost to our brothers and sisters working in the tea gardens. And this day, of course, will be fondly remembered by one and all. Now, our first citizen of the country, most respected, Srimati Draupadi Murmuji, already have inaugurated the newly built MLA hostels, and at the same time, she also laid the foundation stone for various road and building projects. And our deputy, Honorable Deputy Minister already have mentioned that the projects are upgradation of Mumpoi to Damchora Road, improvement of road from Jatanbari to Mandirghat via Tirthamu, Maharaja Virendra Kishore Manikya Museum and Cultural Center at Kushwant Palace, multi-story office building at Gurkhabosti, infrastructure development of 6 numbers higher secondary schools in various locations in Tripura, 9 numbers 100 seated boys and girls hostel, Tripura Institute of Information Technology, Agartala, already it has shown in the video also. So on behalf of the Government of Tripura, I once again extend my heartiest thanks and gratitude to the Honorable President of India, Srimati Draupadi Murmuji, for having spent some time from her extremely busy schedule and consenting to visit Tripura. I also extend my wholehearted greetings and good wishes to all the people who have assembled here this afternoon. With these few words, I conclude. Jai Hind. राष्ट्रपति का पदभार संभालने के बाद पहली बार आप सबके बीच यहाँ त्रिपुरा में आकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। भारत की राष्ट्रपति के रूप में जब मैंने विभिन्न राज्यों की यात्रा का आरंभ की तो मैंने सोचा कि मैं शीघ्र ही पूर्वोत्तर क्षेत्र की यात्रा करूँ। मुझे प्रसन्नता है कि आदिशक्ति के आशीर्वाद से मुझे अपनी आरंभिक यात्राओं में पूर्वोत्तर क्षेत्र में आने का सुअवसर मिला है। मेरी ये यात्रा एक नई राष्ट्रीय दृष्टिकोण
और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के प्रति मेरे भावनात्मक अनुराग भी है। आज भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन गया। वर्ष 2025 तक भारत को $5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने के लक्ष्य में त्रिपुरा सहित पूर्वोत्तर क्षेत्र की अहम भूमिका रहेगी। मुझे पूरा विश्वास है यहाँ के प्रतिभाशाली व परिश्रमी लोग, विशेषकर यहाँ के युवाओं की एस्पिरेशंस, इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप की इस लक्ष्य को प्राप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। देवियों और स्वजन, आज की परिजन योजनाओं से त्रिपुरा में कनेक्टिविटी, शिक्षा, न्यायपालिका और विधायिका को पूरी तरह से मजबूती मिलेगी। साथ ही त्रिपुरा की समृद्ध संस्कृति के लिए बढ़ावा मिलेगी। इन सभी परियोजनाओं के शुभारंभ के लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत बधाई देती हूँ। मैं त्रिपुरा के राज्यपाल श्री सत्यदेव नारायण आर्य जी, मुख्यमंत्री प्रोफेसर डॉक्टर मणि साहा जी, उप मुख्यमंत्री श्री जिष्णुदेव वर्मा जी तथा राज्य सरकार की पूरी टीम को सराहना करती हूँ। शिक्षा के क्षेत्रों में त्रिपुरा ने अपनी महत्वपूर्ण पहचान बनाया है। लगभग 87% की दर के साथ त्रिपुरा साक्षरता की दृष्टि से देश के अग्रणी राज्यों में से एक है। यहाँ के इंजीनियरिंग, मेडिकल, आर्ट और म्यूजिक से जुड़ी शिक्षा संस्थानों में देश विदेश की छात्र शिक्षा प्राप्त करने के लिए यहाँ आते हैं। आज नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी त्रिपुरा का शिलान्यास करके मुझे बहुत प्रसन्नता हुई है। नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी त्रिपुरा देश के 25वीं नेशनल लॉ स्कूल है। पिछले 3 दशकों से नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी ने कानून की शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आज अर्थव्यवस्था के विकास के साथ लीगल प्रोफेशन का भी कई आयामों में विस्तार हुआ है। मैं उम्मीद करती हूँ कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी त्रिपुरा न केवल पूर्वोत्तर बल्कि पूरे देश में लीगल एजुकेशन के एक प्रमुख केंद्र के रूप में अपने रेस्पॉन्सिबिलिटी निभाई थी। भारत के युवाओं के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में पूरे विश्व में अपनी एक अलग पहचान बनाई। आज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अगरतला के परमानेंट कैंपस का शिलान्यास करके मुझे बहुत प्रसन्नता हुई है। मुझे पूरा विश्वास है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत ये संस्थान एक होलिस्टिक और मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में नए मापदंड स्थापित करेगा। राष्ट्रीय महत्व के इस संस्थान की त्रिपुरा में स्थापना के लिए मैं केंद्रीय शिक्षा मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान जी, उनकी पूरी टीम और राज्य सरकार को मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ। मैं मानती हूँ राष्ट्रीय प्रगति तथा हमारे युवाओं के विकास के लिए एक समग्र शिक्षा प्रणाली आवश्यक है। उच्च शिक्षा के साथ साथ हमें प्राथमिक शिक्षा पर भी अधिक बल देना होगा। मुझे ये जानकर खुशी है कि पूर्वोत्तर विकास मंत्रालय त्रिपुरा की राज्य सरकार के साथ मिलकर विद्या ज्योति मिशन 100 की शुरुआत की है। इस परियोजना के तहत राज्य में स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता को मजबूत करने के लिए मौजूदा 100 उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों को आज अत्याधुनिक सुविधाओं और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा संस्थानों में परिवर्तन करने से शुरुआत की गई है। इस मिशन के तहत आज कोई स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सहित बालिकाओं के लिए नई हॉस्टल्स के निर्माण का शिलान्यास करके मुझे विशेष प्रसन्नता हुई। आज हमारी बेटियां हर क्षेत्र में देश का नाम रोशन कर रही है। मेरा मानना है कि हमारी बेटियों के आगे बढ़ने से समाज और राष्ट्र आगे बढ़ेगा। आज इस कार्यक्रम में आने से पहले मैंने नर्सिंग बोर्ड में
त्रिपुरा स्टेट जुडिशियल एकेडमी का लोकार्पण भी किया। उस एकेडमी में त्रिपुरा की न्यायिक व्यवस्था से जुड़े अधिकारी को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। इससे न्याय की न्याय व्यवस्था को बेहतर बनाने में सहायता मिलेगी। इसी प्रकार आज जिस न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग का शिलान्यास कराया गया है, उस भवन के निर्माण में राज्य प्रशासन के अधिकारियों तथा कर्मचारियों को बेहतर वर्किंग एनवायरनमेंट भी मिलेगा। देवियों और सुजन त्रिपुरा सहित पूर्वोत्तर क्षेत्रों में विकास की असीम संभावनाएं हैं। आज केंद्र और राज्य सरकारों के सहयोग से हाईवे, रेलवे, एयरवे तथा वाटरवे के कई नए प्रोजेक्ट से यहाँ की प्रगति को एक नई गति मिल रही है। आज मुझे पूर्वोत्तर विकास मंत्रालय की विभिन्न सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास करके प्रशंसा हुई है, प्रसन्नता भी हुई है। इससे यहाँ व्यापार बढ़ाने तथा स्थानीय लोगों और पर्यटकों के आवागमन में सुविधा बढ़ेगी। त्रिपुरा और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के लोगों के आवागमन को और सुगम बनाने के लिए कल दो महत्वपूर्ण रेलगाड़ियों का शुभारंभ करने का मुझे अवसर मिलेगा। इन दो ट्रेन से अगरतला को गुवाहाटी, कलकत्ता और फुंगसान के साथ जोड़ा जा रहा है। रेल मंत्रालय के इस उपलब्धि के लिए मैं रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी तथा उनकी पूरी टीम को धन्यवाद देती हूँ। देवियों सज्जनों, आज पुष्पवंत पैलेस में महाराज वीरेंद्र किशोर माणिक्य संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र का शिलान्यास करके मुझे बहुत प्रसन्नता हुई है। मुझे बताया गया है कि गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर त्रिपुरा की अपनी यात्रा के दौरान पुष्पवंत पैलेस में कई बार रुके हैं। गुरुदेव के परिवार और त्रिपुरा राजघराने में गहरी संबंध थी। आज के कार्यक्रम का आयोजन रविन्द्र शतवार्षिकी भवन में होना सर्वथा प्रासंगिक है। मैं कामना करती हूँ कि महाराज वीरेंद्र किशोर माणिक्य संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र त्रिपुरा की कला, गीत संगीत और यहाँ की संस्कृति को लोकप्रिय बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। मैं त्रिपुरा के विकास से जुड़ी सभी परियोजना की सफलता के लिए हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। मैं राज्य के समग्र विकास और सभी निवासियों के उज्ज्वल भविष्य की कामना करती हूँ। इसी के साथ सभी को पुनः धन्यवाद देकर के मैं